Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. वेलकम टू माय चैनल जनरेटर वाला। आज मैं DRL लाइट लाए हैं, LED लाइट। कार के लाइट लगाए जैसे बना हुआ, देखिए कार के हेडलाइट के अंदर लगती है, इस तरह दिखाई देती है। ये लाइट है, ये दो लाए हैं, लेकिन लाइट बहुत बड़ी है तो इसको हम लोग काट, देखिए लाइट बहुत बड़ी थी इसलिए हमने काटी है इसे। तो इसको हम मारुति 800 लाइट के बिल्कुल मैच करके को DRL अंदर लगा के दिखाएंगे आपको इस पूरे वीडियो में। तो हमने अभी लाइट इसको काट रखी है, काटा है इसके पाइप। इसमें इंडिकेटर भी जलेगा, पार्किंग लाइट भी जलेगी, 3 फंक्शन जलेंगे इसमें। ब्रेक पे भी जलेगा, ये देखिए ये पार्किंग की है, ये वाइट। पूरी लाइट फिट करके दिखाएंगे आपको गाड़ी के अंदर, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अब लाइट की सोल्डिंग करने जा रहे हैं। ये लाइट हमने काट दी थी, अच्छा हम इसको ज्वाइन करेंगे इस तार को LED लाइट के अंदर। जुड़ चुका है। दूसरा भी सोल्ड हो गया। लाइटें दोनों कंप्लीट हो गई हैं। अब जला के दिखाते हैं आपको, ये देखिए सिर्फ वाइट कनेक्शन रह गया है, उसको भी जोड़ के दिखाते हैं। फिर गाड़ी की पोर्शन रह जाए हेडलाइट। गाड़ी की हेडलाइट हमने खुलवा ली है। आप गाड़ी की हेडलाइट अपने पास में कहीं भी जो गाड़ी की हेडलाइट सब तो खुलवा सकते हैं, खुद ही आपकी चिपका देंगे। तो हमने हेडलाइट खुलवाई है, जैसे हम लखनऊ में रहते हैं तो हमने हेडलाइट सब खुलवाई है और इसी में हम DRL फिट कर रहे हैं। तो यह फेविक्विक या बॉन्ड की मदद से आप इसे चिपका सकते हैं। सारी लाइटें यहीं साफ़ होती हैं, ये दुकान है उनकी, और यहीं हमारी लाइट भी खोल के बन गई है। DRL लग चुका है इसमें, दुकान में लग रहा है। कहीं भी अगर लाइट साफ़ करानी है लगाना तो आपको 1 से 2 दिन लगता है। अब देखिए दोनों लाइट हमें तैयार हो गई हैं, DRL लग चुकी है हेडलाइट के अंदर। अब जला के दिखाते हैं आपको, ये देखिए अभी कार में लगाएंगे तो दिखाएंगे आपको। अब इंडिकेटर पे देखिए जल रही है, अंधेरा करके दिखा, ब्लिंक कर रही है, देखिए इंडिकेटर पे। अब कार के पास लगाते हैं, कनेक्शन करें तो दिखाते हैं आपको। देखिए इसमें जो हमने भी चेक किया, हमने पहले कनेक्शन तो कर दिया था ब्लैक को और रेड से रेड को। तो इसमें गाड़ी में हमेशा उल्टे कनेक्शन होते हैं, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। ब्लैक को हमेशा रेड से कनेक्शन करना है आपको, और रेड को हमेशा ब्लैक से वायरिंग करनी है। देखिए वो देखिए हमने टेपिंग की थी उसमें, लेकिन उसमें गलत हो गया, लाइट जल ही नहीं रही थी। फिर हमने चेक किया तो उल्टा कनेक्शन होता है कार में। तो इस पर ध्यान दीजिएगा, उल्टे कनेक्शन जैसे ब्लैक में रेड और रेड में ब्लैक। टेपिंग अच्छे से कर दें। गाड़ी में ये देखिए हेडलाइट के अंदर आपको जला के दिखाएंगे। एक DRL लग गई, देखिए जल रही है। फ्लैश बंद कर देते हैं। इस तरह से लुक आता है इसका।
एक बार पूरी गाड़ी को फिर दिखाते हैं, ये देखिए। और ना आप लोग हमारे वीडियो को ना शेयर करें, लाइक करें। बहुत कम व्यूज़ आ रहे हैं गाड़ी वाले में, तो कि प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बताएं कैसी लग रही गाड़ी हमारी। अगर वीडियो पसंद है लाइक के, सब्सक्राइब के, शेयर करें, कमेंट करें।